दिल भर गया सीने तक वो क्या तर गया। हेलो गाइस, सो कैसे हैं आप लोग। सो आई होप सब मेरी तरह अच्छे होंगे। सो आई होप आप लोगों को मेरी लास्ट की वीडियो पसंद आई होगी। तो अभी हम आज संडे है, तो अभी हम निकल रहे हैं कहीं। आई डोंट नो हम कहाँ जाएंगे, बट हम निकल रहे हैं घर से। पूरी पैकिंग रेडी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो हम निकलेंगे यहाँ से एक वाटरफॉल की तरफ। सो कितनी दूर है क्या है हमें कुछ नहीं पता। तो ये हमारे अमित भाई यहाँ पे, और ये बी बॉइंग स्टार, और यहाँ पे ये अमन फोटोग्राफर हमारे साथ। सो जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ वीडियो पे। सो आई होप आप लोगों को बहुत मज़ा आएगा। सो गाइस, ये है मेरा रूम। सो अभी हम निकल रहे हैं यहाँ से। सो आज की डेट में जैसे आपको पता है मास्क बहुत ज़रूरी है, इसके बिना चलान कर जाते हैं। तो ये पहन के रखे हैं अपनी सेफ्टी के लिए। तो लेट्स गो, हम निकलते हैं अभी राशि को ढूंढने। हेलमेट भूल रहे हो आप यहीं होंगे। तो हमारा रूम खुला है। हाँ जी, हमारा रूम खुला है, हम जा रहे हैं। तो आई होप आज का ब्लॉग सक्सेसफुल हो एंड सी यू। अभी यहाँ पे एक लड़का और आ रहा है हमारा दोस्त। तो अभी हम उसका वेट कर रहे हैं यहाँ पे। तो देखते हैं, फिर हम 4 चलेंगे और ना एक बाइक में 3 लोग। नहीं, तुमने तो बोला 6 बजे निकलेंगे। तुमने तो बोला 6 बजे निकलेंगे। 6 बज तो गए हैं, 12 का हाफ कर दो, 6 बज ओ भाई, टाइम दिखाओ। 6 बज चुके हैं हमारे यहाँ पे, 6 बज रहे हैं अभी। अभी हम देख लो भाई, 12 बज रहे हैं और इस बंदे के 3:30 बजे तक पबजी खेल रहा था। गाइस, मैं जानता हूँ आप लोग भी पबजी खेलते हैं, तो सब पबजी खेलते हैं। कल सैटरडे था तो रात पर पबजी, फुल पबजी। और इस चक्कर में इस बंदे ने व्लॉग छोड़ दिया। 88 की केडी है मेरी। आप लोग आ सकते हैं मेरे साथ पबजी। बहुत गंदी गाड़ी है ये भाई जी हमारे आ चुके हैं यहाँ पे अब रितेश भट्ट। क्या हाल है भाई? कैमरे को हाय करो भाई। कैमरे में भी हाई कर ले। चले फिर अब। पेट्रोल भरा लो भाई। 5-5 रुपये डालो दोनों में। 5-5 रुपये का। 5 का इसमें, 5 का इसमें। डल जाएगा अंकल 5 का? बिल्कुल डल जाएगा। डाल दो फिर यार, 5 के डाल दो, इतनी औकात है। ठीक है भाई। ये भाई वो तो तुम्हारे ऊपर डिपेंड है। ये लोग गरीब लोग निकल रहे हैं 5 रुपये का तेल भरा के। मिलते हैं आपसे आगे। वाह यार, एक बार व्यू देखो यार आप लोग सामने का, मतलब क्या ही बोले। ये खूबसूरती चाहिए, ये चाहिए लाइफ में। कल का सफेरा देखा रोशनी चेहरों पे भी होगी खुशी। तू खुद से पूछ ले, तू चाहता है क्या। ये देखो गाइस, यहाँ का फेमस होटल चोटी वाला बंद पड़ा हुआ है। ये सब कोरोना वायरस की वजह से वाट लग गई है एक तरफ से सबकी। पिंजरे में रहना या चाहे जमीन, जो आग लगी है वो आग नहीं, ये एक है सपना टूटेगा सही, तू मुस्कुरा। इंग्लिश में ये पता क्या बोलते हैं लक्ष्मण झूला को? क्या बोलते हैं पता है? क्या बोलते हैं? लक्ष्मण झूला। लक्ष्मण झूला। आने वाला है पल, मौका एक संग लिए, खुद को तू समझा। तो गाइस, अब हम यहाँ पहुँच चुके हैं, यहाँ पे ब्रह्मपुरी के ब्रिज पे। अब हम यहाँ से निकलेंगे पैदल का ट्रैक, कुछ खाने का सामान लेके। देखते हैं क्या लेते हैं खाने के लिए, पैसे तो है नहीं। हाँ वेज, क्या हाल है? पता लगा राशि कमरे में कौन था, किचन है, रसोड़े में कौन था? तो गाइस, हम यहाँ पहुँच चुके हैं ब्रह्मपुरी के पुल पे। बट यहाँ से पुलिस वाले हमें आगे अलाउ नहीं कर रहे जाने के लिए, पटना वाटरफॉल के लिए। तो हम यहाँ से चेंज करते हैं, हम यहाँ से जाएंगे आगे की तरफ, लाइक नीलगड्डू की तरफ। वहाँ से ऊपर से भी काफ़ी अच्छा व्यू आता है यहाँ का, तो हम जाएंगे उस तरफ। सो मैं अभी यही सजेस्ट करूँगा आप लोगों को, बाहर के लोगों को जो उत्तराखंड से आउट स्टेट है,
कि अभी उत्तराखंड में ना आएँ, क्योंकि यहाँ अभी बहुत जगह पे चेकिंग चल रही है, तो आपको रोक दिया जाएगा, वापस भेज दिया जाएगा, तो आपको कोई फ़ायदा नहीं है। आप मे बी सितंबर के एंड से स्टार्ट करें उत्तराखंड में आना। सो आई होप आप मुझे भी मिले और हम भी साथ में घूमें। सी यू। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारे पुलिस वाले बैठे हुए हैं। तो ये यहाँ पे रोकते हैं लोगों को, अभी आ रहे हैं जो बाहर से आ रहे हैं उनको रोक रहे हैं। हमने यहाँ से अपना रास्ता चेंज कर दिया, हम जाएंगे ऊपर की तरफ, पहाड़ी पे, उस पहाड़ी पे ऊपर जाएंगे। वहाँ आप जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ वीडियो के एंड तक। सो गाइज़ आप देखिए सामने से एक बड़ा सा झरना है, यहाँ पे हम पहुँच चुके हैं हम नीरगड्डू में। तो आप जानने के लिए बने रहिए वीडियो में चांद नवाब के साथ यहाँ पे। तो हम पहुँच चुके हैं यहाँ पे नीरगड्डू में, आप देख सकते हैं यहाँ पे झरना, नीर वाटरफॉल का झरना। हम यहाँ से जाएंगे ऊपर की तरफ। हम निकल रहे हैं यहाँ से ऊपर की तरफ नहाने। नीर एनर्जी कैसी है? हम नहाएंगे। क्या सोच रहे हो? हम सोच रहे हैं कि आगे जाया जाए, आगे वीडियो बनाई जाए। मतलब थक गए हो क्या? आगे बड़ा वाटरफॉल थक गए यार। ऊपर जाना है, ऊपर जाना है, तो चलो फिर ऊपर। चलो लेट्स गो, लेट्स गो, लेट्स गो, लेट्स गो। मेरे को लगता नहीं वैसे ऊपर वाटरफॉल होगा अभी, क्योंकि ऊपर वैसे बरसात के टाइम में ना खराब हो जाता है वहाँ, खराब सुना हो है जाता मैंने। मुझे। सुना है कि हम आए थे खराब हो रहा था। वो टूट जाता है ना वो फिर से पानी गोट के बनाते हैं उसे, रोकते हैं पानी को, उससे दीवार लगाते हैं। कि नहीं है? हाँ भाई ये क्या चीज़ दिख गई अचानक? क्या है, गुफा है क्या? वी डोंट नो क्या है यहाँ पर, सांप कुछ है क्या अंदर? वही शिलाजीत होता है ऐसी जगहों पे। सांप टक जाए ऊपर। सच में कार्तिक भाई झूला फुल संडे एंजॉय, बैठ बैठ तीनों बैठ। मतलब एक्साइटमेंट इतनी है ना, कोई थक्का नामो निशान नहीं है भाई इनके चेहरे पे। फुल बजे भाई संडे के यार, एकदम फ्री है। प्यास लग गई थकान? प्यास बहुत लगी यार, कुछ भी बोलो, मज़ा आ गया था पी के ना। ये पी के प्यास थोड़ा ना बुझती है, मतलब ना मुंह मीठा हो गया, मतलब ना माँ कसम, जैसे कहता है ना, मतलब मीठा। सॉरी फॉर टुडे नो क्लास है, आई एम सॉरी। क्या हुआ? अबाउट दिस, संडे के दिन में क्लास है क्या? अबे तो गाइस मेरी आज क्लास थी, जो कि मैं उसे कैंसिल करना भूल गया था आज, तो मैंने अभी जाके उसे कैंसिल कर दिया। जुनून देख रहे हो भाई का? चलो सही है, कोई नहीं, एक दिन चलता है। फाइनली हम पहुंच चुके हैं यहाँ पे नीरगड्डू में। तो नाउ इट्स वेरी अमेजिंग थिंग। कितनी आवाज़ आ रही है यार पानी की। यहाँ हमारे दो चार दोस्त और मिल चुके हैं हमें, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। ओह माय गॉड, हमारे कुछ दोस्त लोग पहले से पहुँच चुके हैं यहाँ पे, तो ये भी लोकली आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो हम फाइनली यार कहाँ पहुँचे हम? नीरगड्डू। तो मैं भूल चुका हूँ कहाँ पहुँचे हम, नीरगड्डू पहुँच चुके हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। ओह माय गॉड, तो वी आर रेडी टू गो। हम जाएंगे नहाने यहाँ पे, बट आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ मिट्टी बैठ चुकी है यहाँ पूरे वाटरफॉल में, तो हम यहाँ पे तैर तो नहीं पाएंगे, बट यहाँ पे मज़े ले सकते हैं हम। तो बरसात में यहाँ पे पूरी बरसात के कारण यहाँ पूरी मिट्टी आ चुकी है। तो ये हमारे तुषार भाई, ये एक फ़ोटोग्राफ़र हैं,
ये भी एक फोटोग्राफर है हमारे साथ यहाँ पे, ये अपनी मुंह छुपाते हुए अपना। तो भाई लोग यार एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, आप जब भी यहाँ आए ना तो यार ये चीज़ ना करें यार। ये चीज़ें देख रहे हैं ना आप, ये कवाड़ा वगैरह, ये कोल्ड ड्रिंक की बोतलें वगैरह, तो जब भी आप यहाँ आएँ तो यार इन्हें उठा के तो यहाँ पे कभी गड्ढा खोद के दबा दें, तो अपने बैग में डाल के ना नीचे लेके जाएँ। नीचे बहुत सारे डस्टबिन है यार, वहाँ डालें। आप देख सकते हैं कितना गंदी मच चुकी है, पता नहीं कौन आया किसने किया। अभी हम इसे भी साफ़ करते हैं, तो आप इसे यार ऐसा ना करें, ऐसा फैलाएं ना यार, यहाँ गंदगी ना करें। मतलब ना आप यहाँ किसी दूसरी जगह में आके ऐसा ना करें, क्योंकि अगर आपको कोई अलाउ कर रहा है ऐसी जगह आने देने का, तो उसे वेस्ट ना करें, एंजॉय करें उस चीज़ का। पर इन सब चीज़ों को पैक करके अपने बैग में डाल के, यार बैग है तुम्हारे पास यार, जब तुम गोल्डन बीड़ी सब रख सकते हो जेब में, बीड़ी सिगरेट रख सकते हो जेब में, तो यार ये पैकेट भी बैग में डाल दो यार। तो इसको ना खूबसूरती को बना के रखें। दिल भर गया सीने तक वो के तर गया। एक सावन आया ऐसे के दिल भर गया, दिल भर गया सीने तक वो आके तर गया। दूर किसी एक बस्ती में दो दिए जलते थे, दो प्यार में जलती लौको वो बुझा कर गया। भिगा दी वो अरमानों की दो पलकें। इधर से चढ़ना भी एक अलग ही चैलेंज है, पर ठीक ही है वैसे। पर चलते हैं, देखते हैं भाई, लमड़ ना जाऊँ मैं कहीं यहाँ से। भाई तू गिरेगा तो मैं भी गिरूंगा भाई, और ऊपर नहीं टॉप पे। रुको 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 रुको, अरे तुम कहाँ धक्का लगा रहे हो पिछवाड़े पे? ठीक है वैसे, इतना नहीं है। आ जाओ भाई, यहाँ पे पकड़ने के लिए मस्त है ना, ग्रिप बनाने के लिए तो भाई एक से एक चीज़ें जैसे बना रखी हैं। आ जाओ ऊपर आ जाओ भाई, बहन तो आराम से देख के आजो, देख के बस जल्दबाजी नहीं। और ये क्या ढूंढ लिया हमने, दूसरा वाटरफॉल। ये फिसलन हो रखी है बहुत गंदी वाली। आराम से आना, फिसलना मत मारो। हाँ निकल जाएगा इधर। ये देखो हमने एक वाटरफॉल ढूंढ लिया। ओह माय गॉड, फक। प्यारी प्यारी भिगा दी वो सपनों से भरी लकड़। भाई लोगों, यहाँ एक और बड़ा वाटरफॉल है, और यहाँ से पानी यहाँ पे थोड़ा सा रुकता है, और ये चलते हुए यहाँ से आता है, और ये जाता है यहाँ से नीचे। थोड़ा आपको बताता हूँ, थोड़ा यहाँ गिरने का डर है। तो ये आता है ये पानी यहाँ से, और ये जाता है नीचे। ये अपने भाई लोग और नीचे खड़े हैं, ये देखो यार। अलमारी कहाँ है वो पायल की छन छन बुलाती थी जो मुझको, कहाँ है वो रंगों से भरी खुशियों की पिचकारी। Yeah, so guys, we are going back from here now. Bye bye कर दो सबके सब, bye bye. Oh, मैं तो साथ में जा रहा हूँ। चल फिर आ भाई आजा। चलो बहुत हो गया। तो हम जा रहे हैं यहाँ से वापसी, हम निकलते हैं यहाँ से नीचे के लिए। लेट्स गो। गजड़ा करने वो दोनों यार। तो भाई जी कैसे हैं आप लोग? अब बढ़िया है, मस्त मज़ा आ रहा है आपको? मजा आ गया भयंकर वाला। मजा चढ़ाई तो चढ़ी जाती है, पर नीचे आते पैर ऐसे होते हैं गजड़क। मैं तो हिमालय के कांटे में चढ़ जाऊँ, पर यहाँ तो सारा नीचे आते हैं। वही होना चाहिए। तन नहीं होता कहना होता, इन नहीं बोलता कहना पहाड़ में चलता हूँ तब। गजड़क। चलो भाई, चलो चलो भाई, चलो चलो, चलते रहो चलते रहो चलते रहो। नमस्ते, हरिओम एवरीवन। यहाँ थोड़ा रास्ता खराब है। Come on guys, come on. Let's go.
ओके गाइस, सो बाय बाय, सी यू ऑन द नेक्स्ट वीडियो। सो वी एंजॉयड आवर संडे। सो आज बहुत मज़ा आया हमें, हम लोगों को, और आई होप कि आप लोगों को काफ़ी मज़ा आया होगा। सो बाय बाय माय दोस्त लोग, बाय बाय। सब्सक्राइब, लाइक और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें बिल्कुल भी। and hit the bell icon also. Hit the bell icon.